नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे गोरम घाट के यात्रा बाय ट्रेन। दोस्तों, इस वीडियो को बंद मत कीजिए क्योंकि इस वीडियो में जो आगे आने वाले सीन है वो आपको बहुत ही रोमांचक लगने वाले हैं, क्योंकि इसमें हम देखेंगे कई सारे ब्रिज, दो टनल और शानदार नज़ारे। तो फ्रेंड्स, देखते रहिए इस वीडियो को अंत तक। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फ्रेंड्स, हमने स्टार्ट कर दी है ये यात्रा बाय ट्रेन। हमने इसकी पूरी यात्रा पैदल भी तय की थी। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल पर मिल जाएंगे और ऊपर आई बटन पर भी क्लिक करके आप देख सकते हैं। और वीडियो के लास्ट में जो थंबनेल आएगा उस पर भी क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अपनी फेमस है रात वाली यारियां, जाले सारा जहां। और आपको वीडियो अच्छा लगे तो फ्रेंड्स इस वीडियो को बंद मत कीजिए, क्योंकि इसमें आगे आने वाले हैं 22 किलोमीटर की जो यात्रा है इसको मात्र 11-11.5 मिनट में रिकॉर्ड किया है। आप देख सकते हैं एक ब्रिज तो आ ही चुका है, आगे आने वाले हैं बहुत ही शानदार ब्रिज, क्योंकि अभी ये सफ़र शुरू हुआ है। तो सफ़र के आगे में बहुत ही शानदार ब्रिज आएंगे, बंदर आएंगे और भी आप चाहोगे वो आ जाएंगे, लेकिन आपको देखना होगा पूरा वीडियो। तो देखते रहिए इस वीडियो को। हमने ट्रेन के सबसे पिछले डिब्बे में बैठ कर ये वीडियो रिकॉर्ड किया है। बड़ी ही मुश्किल से ये वीडियो रिकॉर्ड कर पाए हैं हम। इसके लिए हमें परमिशंस भी लेनी पड़ी, तो वो परमिशंस भी हमने ली हैं और बड़ी ही सुरक्षा को यूज़ करते हुए हमने वीडियो रिकॉर्ड किया है। तो आप देखिए इस वीडियो को, आपको बड़ा ही अच्छा लगेगा। और अगर आप आना चाहते हैं यहाँ तो हमारे दूसरे जो वीडियो है उनको एक बार देख लीजिए ताकि आप समझ पाए कि गोरम घाट की जो जगह है वो किस तरीके की है। आप देख सकते हैं कि अभी ये ट्रेन पूरी हमें दिख रही है और एक ब्रिज से गुजर रही है। तो काफ़ी शानदार नज़ारा है ये और काफ़ी मज़ा भी आता है अगर आप यहाँ पर आते हैं तो। और बड़ा ही सुहावना सफ़र रहता है अगर आप आते हैं जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर के महीने में, तो बड़ा ही मज़ा आएगा। बाकी तो ना आए तो ही बेटर है, क्योंकि ये जो महीने होते हैं बारिश के बाद के शानदार महीने होते हैं और इसका शानदार एंजॉय यहाँ पर कर पाएंगे। अभी आएंगे बंदर। अभी हम पहुँच चुके हैं गोरम घाट रेलवे स्टेशन। ऊपर की तरफ है मंदिर, मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखाता हूँ। यह है वो गोरम घाट का मंदिर जहाँ पर हमने की थी चढ़ाई। बड़ी मुश्किल भरी रही थी वो चढ़ाई। हमारे कई साथियों ने पीछे दम तोड़ दिया था। ये वो साथी नहीं है, ये तो वो बंदर हैं। हमारे साथियों ने कई साथियों ने बीच में दम तोड़ दिया था। ये है गोरम घाट का रेलवे स्टेशन और अब यहाँ से हम ट्रेन आगे निकल चुकी है। बड़े बड़े पहाड़ हैं, पहाड़ के बारे में आप जानते ही हैं। और ये है, क्या है ये, कुछ है। हाँ, ये ट्रेन चल रही है और आप देख सकते हैं कि ट्रेन चल रही है। तो ट्रेन चल रही है। एक और ब्रिज आ चुका है और ये काफ़ी शानदार लगता है ब्रिज। अगर आप इस ब्रिज से नीचे नीचे नहीं कूदना है आपको, नीचे देखेंगे तो आपको काफ़ी अच्छा लगेगा और काफ़ी शानदार लगता है ये ब्रिज। तो अगर आप इस ब्रिज से नीचे कूदने की मतलब नीचे देखने की कोशिश करो तो भी आपको बहुत अच्छा लगेगा, बड़ा मज़ा आएगा। मैंने इस वीडियो को यहाँ से थोड़ा कटिंग नहीं किया, अगर यहाँ से कटिंग कर लेते तो फिर बोलेंगे क्या यार भाई तूने वीडियो भी डाला है और पूरा इसको एडिट कर दिया, पूरा इसकी कटिंग कर दी। तो मैंने इसको थोड़ा सा कट नहीं किया है, अभी चल रहा है। कुछ ही देर में इसकी कटिंग्स भी आ जाएगी और फिर नया वीडियो स्टार्ट होगा। तो ये होगी इसकी कटिंग। और ये आ गया एक और ब्रिज आप देख सकते हैं। इसमें हमने नीचे का नज़ारा दिखाया है, काफ़ी शानदार नज़ारा है। आगे के वीडियो में आगे के कुछ ही क्षणों बाद आपको टनल दिखाई देगा जिसमें ये ट्रेन एक सुरंग से होकर गुजरेगी। ऐसा लगेगा कि कोई अजगर सांप किसी बिल में घुस रहा हो, उस तरीके से लगेगा। तो वो टनल भी आएगी। 2 टनल है, इसके बीच में कई सारे ब्रिज है। अभी हम जा रहे हैं प्लस से कामली घाट की तरफ। कामली घाट में जाकर आपको बताएंगे, कुछ फॉरेनर से भी मिलाएंगे। लेकिन इसके बीच में आ गया है एक और ब्रिज, काफ़ी शानदार नज़ारा है इस ब्रिज का, आप देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखा है तो। और अगर आप यहाँ पर आ चुके हैं पहले से ही तो आपको पता ही होगा कि किस तरीके के नज़ारे होते हैं यहाँ पर और किस तरीके से आप यहाँ पर इंटरटेनमेंट कर सकते हैं। काफ़ी सारे बंदर भी आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। बहुत अच्छी किस्मत हो तो आपको मनुष्य भी
यहाँ पर दिखाई देते हैं, लेकिन बड़ी ही अच्छी किस्मत होनी चाहिए कि आपको यहाँ पर कोई मनुष्य दिखाई दे, वरना पता नहीं क्या बोल रहा हूँ मैं, लेकिन जो भी बोल रहा हूँ अच्छा ही बोल रहा होगा, खाली से दे नहीं रहा होगा। ये मेरे पीछे है गुरुघाट, लव यू। ये है कुछ यहाँ के आदिवासी नहीं, यहाँ के रहने वाले लोग हैं। आदिवासी क्यों बोलूँ भाई, मैं इनको आदिवासी बोलूँगा, क्या पता ये मेरा वीडियो देख ले और बोले कि भाई तूने मुझे आदिवासी कैसे बोल दिया, तो प्रॉब्लम हो जाएगी। मैं इनको आदिवासी नहीं बोलता। ये है भारत का तिरंगा जो कि ट्रेन पर लगा हुआ है, और इसके बीच में एक और ब्रिज आ चुका है, और ये ट्रेन के हम सबसे पिछले डिब्बे में बैठे हैं। इसके ऊपर लगा हुआ है स्वच्छ भारत अभियान, गांधी जी का चश्मा। एक तरफ गांधी जी का चश्मा है जिसमें लिखता है स्वच्छ, और एक तरफ भारत लिखा हुआ है। अगर आप एक आंख से देखेंगे तो आपको स्वच्छ दिखेगा, दूसरी आंख से आपको भारत दिखेगा। जहाँ से स्वच्छ दिखेगा वहाँ से भारत नहीं दिखेगा, और जहाँ से भारत दिखेगा वहाँ से स्वच्छ नहीं दिखेगा। ये है टनल, इसमें हमने फ्लश लाइट बिल्कुल बंद की है। कोशिश करेंगे कि अगला जो टनल आएगा उसमें फ्लश लाइट चालू करेंगे तो आपको क्या दिखेगा। अब ये निकलने वाली है ट्रेन, ये निकल गई। ये जो टनल है वो 1934 में 1934 में बनाया गया था, अंग्रेजों के ज़माने का। जेलर रूम है, नहीं अंग्रेजों के ज़माने का ये टनल है जो कि 1934 में बना था, और इतनी मजबूती से खड़ा है अभी भी कि काफ़ी अच्छा है, बहुत अच्छा है। अच्छा ही होगा, अंग्रेजों ने बनाया है तो। अंग्रेजों की मेहनत से ये बना था। हालांकि बनाने वाले इंडियन ही थे, लेकिन कोशिश उनकी थी, दिमाग उनका था, दिमाग भी अपना ही था, लेकिन क्या है कि छाप उनकी लग गई तो फिर क्या करें हम भी। कहते हैं हमको प्यार से इंडिया वाले। फ्रेंड्स, इस तरीके के अमेजिंग और रोमांटिक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। और एक और टनल आ चुकी है, इसमें आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये ट्रेन घुस रही है किसी, जैसे कोई अजगर सांप किसी सुरंग में या बिल में घुसता है, उसी तरह से घुस रही है। और इसमें हम कोशिश करेंगे कि अपना जो प्लस है वो चालू रखें और आप देख सकेंगे रोमांचक नज़ारा। तो अभी हमने कर दिया है प्लस और आप देख सकते हैं। ए भाई हाथ अंदर डाल, तू हाथ बार बार डाल, पता नहीं तेरे हाथ किसी पत्थर से छू जाएगा तो कोई प्रॉब्लम हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये है टनल गुफा, इसके अंदर से ऊपर गुजर रही है ट्रेन। कुछ स्लो के बाद ये आगे की तरफ जो रोशनी दिखाई दे रही है, उस रोशनी से ये बाहर निकल कर एक शानदार नज़ारा आपके सामने आएगा। कुछ बंदर भी आएंगे, बंदर को अगर हम नहीं शूट करेंगे तो बंदर नाराज़ हो जाते हैं, तो बंदर को भी हमने शूट किया है इस वीडियो में, और बड़ी ही गहराई से, बड़े ही नज़दीक से देखा है तेरे शहर को। वक्त के क्रूर चल का कोई भरोसा नहीं, आज जी लो कल का कोई भरोसा नहीं। काफ़ी शानदार नज़ारे हैं, और अब कुछ ही सड़कों के बाद आपको कुछ बंदर दिखाई देंगे जो कि काफ़ी एंजॉय करते हैं यहाँ पर। ये है खजूर, खजूर मत खाइए यहाँ पर, क्योंकि खजूर यहाँ पर जब मैंने वीडियो रिकॉर्ड किया था तो कोई खजूर था नहीं। लेकिन अगर आप आते हैं पैदल तो आप खजूर भी खा सकते हैं। खजूर खाने का शौक रखते हैं तो आपको यहाँ पर रुकना होगा। ये बंदर हैं, बड़े चाव से खजूर भी खाते हैं। अगर आप भी बंदर हो, नहीं मतलब आप इंसान हो और खजूर खाना चाहते हैं तो खजूर भी खा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। खजूर कच्चे हैं, लेकिन खजूर पक जाते हैं तब आप खजूर खा सकते हो। फूल है गुलाब का, नहीं फूल किसी और का है। लेकिन अभी एक और जो ब्रिज आएगा उस ब्रिज को क्रॉस करने के बाद हम पहुंच जाएंगे कामली घाट, और अगले आने वाले वीडियो में मैं आपको कामली घाट से रिटर्न मतलब फुलाद गोरम घाट से होकर बाय ट्रेन की यात्रा भी आपको अगले आने वाले वीडियो में मैं आपको यहाँ पर अपलोड कर दूंगा। और गोरम घाट की जो यात्रा है वो हमने 5 भागों में इसी चैनल पर जो वीडियो है अपलोड करके रखी है। अगर आप आना चाहते हैं गोरम घाट तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वो वीडियो आप जरूर देखें। राजस्थान के काफ़ी अच्छे दर्शनीय स्थलों में से माना जाता है गोरम घाट, तो अगर आप आना चाहते हैं तो आप यहाँ आ सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो पसंद है तो हमारा एक और चैनल है सीखो सिखाओ लाइव ब्लॉग। अगर आपको अच्छा लगे तो आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। और हमारी वेबसाइट है
www.sicochkaonline.com, उसमें भी विजिट करके इस तरीके के वीडियो के शानदार नज़ारे आप देख सकते हैं। ये हमने काफ़ी बड़ी मुश्किल से ये रिकॉर्ड किया था वीडियो फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ तो ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और उनको बताएं कि भाई गोरमघाट कितनी शानदार जगह है। अगर आप उनको बताएंगे तो अगले साल वो आपको पार्टी भी दे देंगे शायद, और अगर आपको पार्टी दे तो आपका फायदा ही है। उनको शेयर कीजिए, उनको बताइए कि चलिए गोरमघाट काफ़ी अच्छी जगह है, शांत लोकेशन है, घूमने के लिए काफ़ी अच्छी जगह है। अगर आप घूमना चाहते हैं तो यहाँ पर घूम सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। लेकिन फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो होगी यार, क्या है। अभी मैं आ चुका हूँ कामली घाट और ट्रेन खड़ी है मेरे पीछे। ये भाई बड़ा मज़ा आता है इस भाई को। मैं हूँ मुकेश और आप अभी है कामली घाट। अगले वीडियो में आपको बताऊंगा वापस कामली घाट से कुल्ला की तरफ की यात्रा। ये मेरे पीछे कोई बंदर आ रहा है और ये पता नहीं कौन कौन है, जो भी है क्या यार। मैं कामली घाट हूँ, यकीन नहीं होता आपको तो देखिए मेरे पीछे, देखिए देखिए देखिए, ये देखिए वो लिखा हुआ है कामली घाट। वो देखिए हिंदी आती है? नहीं तो आगे इंग्लिश भी है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूले। थैंक्स फॉर द वॉचिंग, थैंक यू गाइस। मिलते हैं अगले वीडियो में।